ओके गाइस, बैक पैडल, बैक पैडल, बैक पैडल। सबसे मेन चीज ध्यान रखना, अपने आगे वाले को फॉलो करना है। देखना इधर नहीं है, उसको देख के चलाना है, ठीक है। बैक पैडल। गलत कर रही हो लड़की आप। ओके स्टॉप, फॉरवर्ड, फॉरवर्ड। ओके स्टॉप, स्टॉप। पीछे होके बैठो थोड़ा, और पीछे बैक, बैक बैक साइड, उधर नहीं, इधर, इस तरफ जैसे लड़की बैठी है। ये चीज ध्यान रखना। आप लोगों को मैं पहले ही बता दूं, जब ये टाइड आएगी इसके अंदर हल्ला मत मचाना, क्योंकि कोई भी बंदा बाहर गिर जाए उसकी आवाज सुनाई नहीं देगी। इसलिए अपने आगे वाले को देख के चलाना है, अपने फ्रेंड वाले को। थर्ड नंबर लेफ्ट। अभी आप गलत चला रहे थे, आपको देखिए लड़की भी गलत चला रही थी, तो इसलिए उसको फॉलो करो, वो अपने आगे वाले को देखेगा। फॉरवर्ड, बॉडी भी मूव, स्टॉप, फ्रंट पैडलर लेफ्ट। हाथ को ऐसे हिलाना नहीं है, डांस नहीं करना, सीधा डालना है इसको स्ट्रेट। ये देखो ऐसे खींचना है बॉडी के साथ साथ। स्टॉप। और पैडल को पकड़ने का तरीका भी बताया था मैंने कि नीचे से पकड़ के चलाना है। कोई लड़कियां हाथ से पकड़ रखा है, कोई एकदम नीचे से। आप ऊपर होके बैठो वरना आप बाहर गिरोगे। और इसको सीधा डालो स्ट्रेट। फॉरवर्ड, स्टॉप। और ये चीज ध्यान रखना है, जिससे टी को पकड़ा है वो हाथ सीधा जाएगा स्ट्रेट एकदम। फॉरवर्ड, रैपिड स्टार्ट होने वाला है। रैपिड नेम क्लब हाउस, मेजर रैपिड है। ओके स्टॉप, स्टॉप। अपने फुट ग्रिप लॉक रखना है सबने, पैर लॉक रखना अपने। फॉरवर्ड, नीचे से पकड़ के चलाना है, पावर से चलाओ। भैया क्या कर रहे हैं, रोटी बना रहे हैं क्या? लेफ्ट सेकंड नंबर, पावर लगानी है। ओके स्टॉप, स्टॉप।